हेलो एवरीवन, मैं विंध्या और आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल कुकिंग टाइम विद विंध्या में। मेरी आज की रेसिपी है विंटर स्पेशल तिल मावा रोल। तो चलिए देर नहीं करते हैं, फटाफट से बना लेते हैं तिल मावा रोल। मिलती हूँ जल्दी ही एक और नई सुपर टेस्टी इजी
घर के सामान से तैयार होने वाली रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।